चलो। देखो देखो बच्चों, आदि का हड्डल चल रहा है और ये ट्रैक्टर से जुताई कर रहे हैं खेत में। तुम्हारा ट्रैक्टर बढ़िया चलता है आदि? इधर देख के बोलो। तुम्हारा ट्रैक्टर, नीचे बैठो नीचे बैठो, नीचे बैठ के चलो भाई। कैसा है ट्रैक्टर तुम्हारा, सही चलता है? अच्छा, जोत रहा है तुम्हारा ट्रैक्टर। इधर देखो मोबाइल की तरफ भाई। बैठो बैठो बैठो, चलाओ अपना हड्डल ट्रैक्टर। हाँ भाई चलो, इतना बढ़िया आदि का ट्रैक्टर है, देख रहे हो बच्चों, सब जुताई कर दे रहा है ये। देखो देखो बच्चों, तो ट्रैक्टर घुमा के लेके आओ भाई, इधर जा जुताई करो। इधर लेके आओ भाई, घुमाओ ट्रैक्टर अपना। हाँ लेके आओ भाई, ट्रैक्टर आ गया है, इतना बढ़िया ट्रैक्टर है। देखो देखो बच्चों, अरे तुम्हारा ट्रैक्टर कैसे गिर जा रहा है। इधर देखो भाई, क्या नाम है तुम्हारा? अच्छा बाबू नाम है। कितने का ट्रैक्टर लेके आए हो तुम? 6000 का? अरे भाई तुम्हारा हड्डल कितना बढ़िया है। जुताई कितने रुपए की लेते हो तुम? कितना लेते हो जुताई?